مبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخلود كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد أفرعين بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون برادران الإسلام ہر قسم کی تعریف حمد و ثنا بڑائی اور کبریائی صرف اور صرف ذات باری تعالیٰ کے لیے لائق اور زیبا ہے اور دوسروں کے لیے لائق اور زیبا نہیں ہے۔ وضاحت میں جاؤں تو اسی میں ٹائم نقصان ہو جائے گا۔ اصل میرا جو بولنے کا آج کے خطبے میں آج کے کلاس میں جو بولنے کا مقصد ہے مختصر طور پر نماز کی اہمیت، نماز کی قدر و قیمت اور نماز پڑھنا کیوں ضروری ہے اسی کو بولنا ہے۔ نماز کے مسائل نہیں بولوں گا، طریقے نہیں بولوں گا، صرف نماز پڑھنے کا مقصد کیا ہے اور نماز پڑھنا کیوں ضروری ہے۔ سب سے پہلے تو آپ نے دوسرے خطبے میں قرآن کریم کی ایک آیت سنا ہے وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے ہم نے جن اور انسان کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے تاکہ وہ اپنے رب کی عبادت کر کے اپنا فائدہ حاصل کرے۔ الا ليعبدون کہا گیا ہے کیونکہ جس کو دین کی فہم نہیں ہے یا دین کا منکر ہے تو وہ ایسا اعتراض کر سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کا محتاج نہیں، اللہ کو کسی چیز کی ضرورت نہیں، تو پھر ہماری عبادت کی کیا ضرورت ہے؟ ہم اگر رب کی عبادت نہ کریں تو کیا فرق آئے گا؟ تو اس کا جواب اسی آیت میں اس طریقے سے عربی بھاشا میں دیا گیا ہے۔ عربی بھاشا کے گرامر میں وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، الا ليعبدون ہے، ليعبدون میں جو لام ہے اس کا معنی کیا ہے؟ بس جب آپ گرامر کو ڈھونڈیں گے، علم معانی کو دیکھیں گے تو سمجھ میں آ جائے گا کہ الا ليعبدون میں جو لام ہے وہ نفع کے معنی میں ہے، فائدہ حاصل کرنے کے معنی میں ہے۔ یعنی انسان اور جنات کو رب تعالیٰ پیدا کیا ہے تاکہ وہ رب کی عبادت کر کے اپنا فائدہ اٹھائے، بس اعتراض ختم ہو جائے گا۔ رب کو ہماری عبادت کی ضرورت نہیں ہے،
रब की इबादत करने की जरूरत हमको है। आप समझ में आ रही है? हम मोहताज हैं कि रब की इबादत करें, और क्यों ना करें। रब ताला कुरान करीम के अंदर मुख्तलिफ मकामात में बयान फरमाया है। एक जगह इरशाद फरमाया, अकीमिस सलात लिज़िक्री, ए मेरे बंदो अपने रब को याद रखो, भूलो मत, कभी कभी भूलो नहीं, किसी वक्त भी कोई सा वक्त भी रब को न भूलो, इल्ला माशाल्लाह सोने के टाइम। जब आप सो जाते हैं उस वक्त आप गैर मुकल्लफ हो जाते हैं, उस वक्त आपको रब को याद रखने की ताकत भी नहीं है और जरूरत भी नहीं है सुभान अल्लाह। लेकिन जब आप होश हवास में हैं, तो जितने टाइम आप होश हवास में रहते हैं रब को याद करना जरूरी है। एक सेकंड भी, एक मिनट भी अगर आप रब को भूल गए, याद नहीं रहा, तो आपको शैतान पटरी से उतार देगा, जहन्नम के गड्ढे में ले जाने की कोशिश करेगा, आपको बहकाने की कोशिश करेगा। इसलिए जरूरत है इस बात की, रब को याद करो। और रब को याद करने के लिए आसान तरीका क्या है? अकीमिस सलात लिज़िक्री, मुझे याद रखने के लिए नमाज कायम रखो, पांचों वक्त रब के दरबार में हाजिरी लगाओ, हाजिरी दो पांच वक्त, दिन और रात में पांच वक्त हाजिरी दो। सुबह की नमाज पढ़ने के लिए हाजिरी दिए, सुबह से लेकर असर तक जब हम कारोबार में मसरूफ होंगे, रब के याद से जरा सी गफलत होगी तो कारोबार में हम हलाल तरीके को अंजाम देने के बजाय शैतान हमको हराम तरीके में ले जाना चाहेगा। जब हराम तरीके में ले जाना चाहेगा तो फौरन आप रब को याद कीजिए, अरे अभी तो हमने रब को याद करके आया था नमाज में, तो रब को जब याद नमाज में रब को याद करके आया था जोहर के वक्त में, तो क्या अब मेरा रब हमारे से दूर हो गया है? क्या दूर तो नहीं है, रब अब भी है। लिहाजा जब जो काम मैं हराम का करने के लिए जा रहा हूँ, शैतान मेरे दिल में वसवसा डाल रहा है, तो रब ताला तो देख रहा है मुझे, तो रब ताला तो मेरे ऊपर नाराज हो जाएगा। इसलिए नहीं नहीं अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, वो काम नहीं करूंगा, वो हराम काम नहीं करूंगा। तजारत में सामान की कीमत को बढ़ाने में ज्यादा मुनाफा हासिल करने के लिए झूठ नहीं बोलूंगा, झूठ बोलना रब ने मना किया है, बहुत बड़ा गुनाह करार दिया है, अल्किज़्ब गुनाह कबीरा में शुमार किया गया है झूठ बोलने को। और बेजा तारीफ करना, सामान में बेजा तारीफ करने लगेंगे, रब को फौरन याद आएगा, ए अल्लाह मैंने तुझे जोहर में याद करके आया, अभी भी याद कर रहा हूँ, अल्लाह तू नाराज हो जाएगा। वो हर आन हर लम्हा अपने रब को याद रखेगा। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, और एक मकाम पर फरमाया, الذين يستكبرون عن عبادت ربهم, पूरी आयत याद नहीं है, बस इतना ही बोल के मैं मफहूम अदा करता हूँ। क्या है? अल्लाह ताला फरमाता है, जो लोग अपने रब की इबादत से हटकर तकब्बुर करते हैं, उसका वाज़ह मफहूम ये है, मेरे नौजवान भाइयों, इस आयत का वाज़ह मफहूम ये है, तो जो नमाज नहीं पढ़ते हैं, दूसरे लफ्ज में कहिए कि वो तकब्बुर करते हैं, वो तकब्बुर करते हैं। जो नमाजी नहीं है वो मुतकब्बिर है, वो अपने को घमंडी में डाल रहा है, अपने को बड़ा समझता है और रब को बड़ा नहीं समझता, अपने को बड़ा समझता है। जो लोग रब के इबादत से हटकर अन के माने आते हैं, उससे एराज करके तकब्बुर करते हैं, तो मतलब ये हुआ कि जो लोग अल्लाह की इबादत करते हैं वो तकब्बुर नहीं करते, वो अपने को रब से छोटा समझते हैं, हकीर समझते हैं, फकीर समझते हैं, नाजिस समझते हैं, बेकीमत समझते हैं। लेकिन जो हमारे भाई, जो हमारे नौजवान साथी,
नमाज की पाबंदी में नहीं आते, नमाज का फिक्र नहीं करते, नमाज का एहसास नहीं करते, तो गोया के वो तकब्बुर करते हैं, रब को बड़ा नहीं मानते, रब के सामने अपने को आजीज नहीं मानते। हालांकि रब तआला इरशाद फरमाता है, हल अता अलल इंसानी हीनुम मिनत तहरी लम यकुन शैअन मज़कूरा। ए इंसान, तो अपने को बड़ा समझता है, रब के सामने हाथ बांधकर खड़ा होना नहीं चाहता, रब के सामने रुकू करना नहीं चाहता, रब के सामने सर झुकाना, सर टेकना नहीं चाहता, जमीन के ऊपर नहीं चाहता। क्यों नहीं चाह रहे हो? हाल हाल यह है कि तुम्हारे ऊपर एक जमाना, एक वक्त ऐसा गुजरा है कि इस वक्त के बारे में तुम नहीं कह सकते कि हम क्या थे, कहां थे। हमारी उम्र मान लीजिए 20 साल है, हमारे कोई नौजवान साथी की उम्र 25 साल है, तो 25 साल से पहले अभी तो पैदा हुआ, 25 साल का हुआ तो उसका नाम अब्दुल गफ्फार है, लेकिन 25 साल पहले वो अब्दुल गफ्फार था, दुनिया में नहीं था, उसका वजूद नहीं था। लम यकुन शैअन मज़कूरा, कोई ऐसी चीज नहीं थी जिसका जिक्र किया जाए, जिसका नाम लिया जाए, था ही नहीं उसका वजूद दुनिया में, और अब उसका वजूद हुआ है। उसको लोग पुकारते हैं अब्दुल गफ्फार, अब्दुल्ला, खालिद और अब्दुल रहमान बोल के पुकारता है, गांव में चलता फिरता है, लोगों के सामने नजर आता है, अब से 25 साल पहले या 30 साल पहले उसका वजूद नहीं था। ऐ मेरे बंदो, जब तुम्हारा वजूद नहीं था और अब वजूद हुआ है, तो वजूद कौन दिया तुमको? क्या तुम्हारे बाप ने तुमको वजूद दिया? तुम्हारे दादा ने वजूद दिया? क्या तुम्हारे गांव वाले ने वजूद दिया? या जो तुम खुद पैदा हुए? नहीं, खुद तो पैदा नहीं हुए। ये वजूद जो बख्शा वो रब तआला, रब्बे ज़ुल जलाल ने बख्शा है, और वही जात इस लायक है कि वो अपने को बड़ा समझे, बड़ाई जतलाए, एहसान जतलाए। इसलिए बंदे, ये बंदा को कभी ये सेवा नहीं देता, किसी की अगर कोई भलाई कर रहे हैं तो उस भलाई का आप जिक्र करें, अरे मैंने तुमको फलाने मौके पर ऐसा मदद किया था ना, बोलना नहीं चाहिए मेरे दोस्तों, बर्बाद हो जाएगा वो अमल, वो जो आप उनके ऊपर खर्च की वो बेकार हो जाएगा। सिर्फ अल्लाह ताला के लिए लायक है कि वो कुरान करीम के अंदर मुतअद्दद मकामात में मुख्तलिफ नेमतों का जो अपने बंदे को दिया है, जिक्र किया है, वो जिक्र करके एहसान जतलाना चाहता है। कहीं फरमाया, لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم إلى آخر الآية। अल्लाह एहसान जतला रहा है, ए मेरे बंदो, क्या तुम्हारे ऊपर हमने एहसान नहीं किया कि तुम्हारे ही में से, तुम्ही जैसे इंसान में से एक बंदे को मुंतखब करके हमने रसूल बनाया, और उसके ऊपर ऐसी किताब नाजिल की जो तुम्हें पाक करता है, वगैरह वगैरह। तो भैया वो एहसान जतला रहा है, लेकिन बंदे का ये हक नहीं है कि किसी भाई की अगर कोई भलाई कर दिया, कोई फायदा पहुंचा दिया, तो उसके ऊपर दूसरे दिन एहसान जतलाए, और इसी एहसान जतलाने को अल्लाह ताला का एक सिफत है मन्नान। मन्नान का माना ही होता है भलाई करके, भला एहसान करके एहसान जतलाने वाला। तो हम मन्नान नहीं है, आप मन्नान नहीं है, आप अब्दुल मन्नान हो सकते, आप मन्नान के बंदे हो सकते हैं, मन्नान नहीं। मालूम हुआ कि अगर हम एहसान जतलाएंगे तो गोया के हम अपने को तकब्बुर करते हैं, अपने को बड़ा समझते हैं। अब मैं आ रहा हूं कि जो लोग रब की इबादत नहीं करते हैं, गोया वो तकब्बुर करते हैं, लिहाजा उसको तकब्बुर से बचना चाहिए। जब वो तकब्बुर से बचना चाहेगा तो इंशाअल्लाह वो नमाजी बनेगा, नमाज के अहमियत उसके दिलों में आएगी। अब आइए नमाज की हकीकत क्या है। इससे पहले जो गुफ्तगू मैंने की है, इससे इसी से नमाज की हकीकत समझ में आ जा रही है। क्या
कि नमाज पढ़ना गोया के अपने आप को हकीर समझना, ना चीज समझना, ना तवा समझना, गुनहगार समझना, कमजोर समझना, आजीज समझना और रब को सबसे ज्यादा बड़ा समझना और उसकी कुदरत को बे इंतहा वाला, बे इंतहा कुदरत वाला समझना, ये बात नमाज के हकीकत में आती है। इसीलिए मैंने कहा किताबों के मुताले से और उस आयत के मफहूम से कि जो नमाज नहीं पढ़ते वो आके वो तकबूर कर रहे हैं, अपने को बड़ा समझ रहे हैं। अल्लाह ताला हमें और आपको तकबूर से बचाए। तकबूर अल्लाह की सिफत है। शुरू में तमाम खुतबा फरमाते हैं और खुतबे में क्या रहता है, अल्लाह की सबसे पहले तारीफ रहती है, उसके बाद नबी मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद और सलाम रहता है। तो अल्लाह की तारीफ के ताल्लुक से मैं वजाहत कर लूं, अल्लाह के प्यारे नबी ने हदीस कुदसी में फरमाया कि पूरे जमीन के इंसान और जिन्नात सारे मिलकर अगर अल्लाह की तारीफ कर लिखने लगे तो पेपर खत्म हो जाएंगे, रोशनाई खत्म हो जाएगी और लिखने वाले थक जाएंगे, लेकिन अल्लाह की तारीफ खत्म नहीं होगी। सुभान अल्लाह, अल्लाह ताला की कुदरत कितनी अजीम शान है, बेहद और बे इंतहा उसकी कुदरत है, उसका कोई हिसाब ही नहीं लगा सकते, इतना अजीम है अल्लाह की जात, क्योंकि वो खालिक है और पूरे कायनात उनकी मखलूक है, उन्होंने पैदा किया है, इसलिए उनकी कुदरत, उनकी ताकत, उनका इल्म का कोई हिसाब ही नहीं है। और एक बात याद रखिए हमारे नौजवान साथियों, अजल से है अबद तक रहेगा। अजल किसको कहते हैं, जिसका कोई शुरू नहीं। अबद किसको कहते हैं, जिसके जिसकी कोई आखिरी नहीं। बाकी अल्लाह के अलावा जितनी चीजें हैं हर एक चीज की इब्तिदा है, हर एक चीज की इंतहा है। सुभान अल्लाह, हम हैं, आप हैं, हमारी शुरुआत है, आखिर है। दुनिया के एतबार से, दुनिया की जिंदगी में हम नहीं थे, माँ के पेट से पैदा हुए, दुनिया में आए, धीरे धीरे बड़े हुए, जवान हुए और फिर एक दिन कब्र के हवाले हो जाएंगे, दुनिया से नेस्त नाबूद हो जाएंगे। लेकिन रब ताला हमेशा से है, हमेशा रहेगा। इसी पर एक बात याद आई आपके समझ के लिए, कर्नाटक में था, वहाँ एक नेता एमपी में खड़े हुए तो उनकी तारीफ कर रहे हैं, उनके हमनवा लोग, हम ख्याल लोग तारीफ में गजल बनाया, कव्वाली बनाया, उस कव्वाली में ये जुमला भी डाल दिया, अजल से तेरी सिफात ये है, मैंने अपने उस एमएलए की, उस एमपी की तारीफ में गजल बनाया, वो गजल में यही पढ़ रहा है, अजल से तू सखी है। सुभान अल्लाह, वो उसी के सास को मैं भी बहन समझ के कभी कभी आना जाना करता था, उसी बहन की वो बहन का वो दामाद है, तो मैंने बहन को बताया, बहन जी ये जुमला जो है अजल से तेरी सखावत मशहूर है, अरे अजल से तो अल्लाह है, अजल से कोई मखलूक नहीं है, क्योंकि अजल तो कहते हैं उसको जिसका जिसका कोई शुरुआत नहीं है, जिसका कोई इब्तिदा नहीं है, हर चीज की इब्तिदा है, सिर्फ अल्लाह ऐसी जात है जिसकी कोई इब्तिदा नहीं है। तो ये अल्लाह का बंदा कैसे हो सकता है कि ये बहुत अच्छे आदमी है, बहुत सखी है, ये गरीबों की हमदर्दी करने वाले हैं और अजल से ही है, अजल से तो रब है। सुभान अल्लाह, बहुत गलत बात है। तो हमारे बहन को समझ में आ रही है, जाहिल लोगों ने कर दिया है, हजरत ये जाहिल लोग कर दिया है, जाहिल लोगों को माना मफहूम कुछ मालूम नहीं, अकीदा मालूम नहीं, वैसा कर दिया, शेर में मिला दिया, नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। तो मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, नमाज की हकीकत आपके समझ में आई, अब आइए दूसरे जाविये से। अभी मैं बता रहा था कि हर नमाज के ताल्लुक से जो हदीस पाक में आ रहा है, बस दो तीन जुमला बोल के, दो तीन हदीस बोल के बात पूरी कर दूंगा। नमाज की कितनी अहमियत है
कितनी हैसियत है इस मजहब में। अब आइए उस हदीस में, कुतुब सित्ता के अंदर ही है, अबू दाऊद में है। क्या हदीस है? एक सहाबी मुसलमान हुए, सहाबी कहलाए, तो अभी वो अभी नया नया मुसलमान ही हुए थे, तो नबी अलैहिस्सलाम की खिदमत में अर्ज कर रहे हैं, या रसूल अल्लाह, मैं जानता हूँ कि आपके जो सहाबा कराम इससे पहले इस्लाम कबूल किए हैं वो सारे अहकाम पर अमल कर रहे हैं, तो मेरी कुछ मजबूरी है, मैं भी सारे अहकाम पर अमल करूँगा, मैं मुसलमान हो गया हूँ, आपको अल्लाह का आखिरी नबी मान लिया हूँ, अरब ताला को माबूद वाहिद मान गया हूँ, और रोजे भी रखूंगा, ज़कात भी दिया करूंगा, हज भी करूंगा और दूसरे आमाल सालेह करूंगा, लेकिन एक चीज की आपसे रुखसत मांगता हूँ, जैसे मैं की मांगता हूँ, क्या है वो? या रसूल अल्लाह, मैं नमाज पढ़ने से छुट्टी मांगता हूँ, नमाज नहीं पढ़ूंगा, बाकी हर काम करूंगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया उसके जवाब में? तुम मुसलमान हो गए हो, इस्लाम एक ऐसा मजहब है जिस इस्लाम में नमाज नहीं, उसका कोई मजहब ही नहीं, उसकी पूंजी खत्म। तुम हर काम करोगे, रोजा रहोगे रखोगे, अमर बिल मारूफ करोगे, और गरीबों की भलाई भी करोगे, खैरात भी करोगे, ज़कात भी अदा करोगे, हज भी करोगे, सिर्फ नमाज नहीं पढ़ोगे, तो तुम मुसलमान ही नहीं, तुम्हारा कोई धर्म ही नहीं है, तुम्हारा कोई मजहब ही नहीं। अब आइए उस हदीस की तरफ जिसको आप बारह सुने हैं, मन तरक सलात मुतअम्मदन फकद कफर, जिसने जानबूझकर नमाज छोड़ा उसने कुफ्र का काम किया। उसका तर्जुमा में ये भी बोल सकते हैं वो काफिर हो गया, या है कि कुफ्र का काम किया, फकद कफर हो रहा है, कद आता है माजी करीब के लिए, यानी कुफ्र के करीब हो गया। बहरहाल उसका मफहूम ये भी हो सकता है कि वो काफिर हो गया। तो अब ये इख्तलाफी मसला है कि काफिर होने का मतलब क्या है, हकीकत में वो काफिर हो जाता, काफिर होने का मतलब क्या है कि वो इस्लाम से निकलकर कुफ्र के दायरे में आ जाता, कुफ्र के पटरी में आ गया, इस्लाम की पटरी से निकलकर कुफ्र के पटरी में आ गया। तो इसके बारे में तफसील है, बादशाह कहते हैं कि अकीदतन अगर वो नमाज को फर्ज मान रहा है तो वो काफिर नहीं होगा, अमलन काफिर कह सकते हैं, अमल के एतबार से वो काफिर है। लेकिन अब आइए दूसरी हैसियत की तरफ, अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज को इतनी अहमियत देते थे, नमाज को इतने अव्वल दर्जे की अहमियत देते थे, मसलन मगरिब की जानिब से काली घटा अंधेरी आ रही है, तूफान बारिश आ रही है, बादल आ रहा है, सब लोग उम्मीद लगाए हुए हैं कि बारिश होगी, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जग से मस्जिद में जाके नमाज शुरू करते नफल नमाज। सहाबा कराम ने पूछा, या रसूल अल्लाह, तो अच्छी खबर है, बारिश आ रही है और आप घबराते हुए नमाज में मसरूफ हो रहे हैं, तो आपने क्या फरमाया था कि मुझे क्या मालूम उस घटा तो अंधेरे में अल्लाह की रहमत है या अल्लाह का गजब भी हो सकता है, इसलिए मैं अल्लाह से डरते हुए खौफ खाते हुए कहीं उस अंधेरी में अल्लाह का अजाब तो नहीं है नमाज में मसरूफ हो जाता, अगर अजाब रहेगा तो अल्लाह ताला ये नमाज के बरकत से अल्लाह ताला अजाब टाल देगा, अगर रहमत है तो रहमत है, आमन नसदना। तो नमाज की कितनी कदर कीमत आप जानते हैं, किसी भी हालत में हर हालत में नमाज, दुख में है तो नमाज में आइए, सुख में है तो नमाज में आइए, मसलन कोई मुसीबत आई है तो अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहादीस में क्या मालूमात मिलती है कि मुसीबत को अगर आप चाहते हैं कि दूर करें तो एक हाजत की नमाज पढ़िए, नमाज पढ़ के मुसीबत को दूर करने के लिए दुआ कीजिए, अगर आपको कोई खुशी मिली है, आपके मकसद के मुताबिक कोई खुशी मिली है तो शुक्रानी की दो रकअत नमाज पढ़िए। आप जानते हैं
उम्मत को अल्लाह ताला ने अपने बंदों को साल में दो रोज अता किया है ईद अदा करने के लिए, और ईद के मफहूम में आता है खुशी, लेकिन उस खुशी में क्या है, उसमें भी नमाज ही है। खुशी है तो खुशी का इजहार कैसे करेंगे, घर से निकलकर मैदान में जाके ईद की नमाज अदा कर रहे हैं। सुभान अल्लाह, हर हाल में नमाज, खुशी में नमाज, आप शादी किए शुक्राने की दो रकअत नमाज, कोई भी चीज आपको आता हुई है तो शुक्राने की नमाज पढ़िए। सुभान अल्लाह, आप कोई काम करना चाहते हैं तरद्दुद है करूं या ना करूं, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरीका बताते हैं, अल्लाह से मशवरा लेने का तरीका बताते हैं, नमाज में आ जाओ, नमाज पढ़ के फलानी दुआ पढ़ो, चंद रोज ऐसा करते रहो, इंशाअल्लाह तुम्हारे दिलों में वो दो तरह का तरद्दुद इधर या उधर, तो किसी एक पर दिल जम जाएगा, समझ जाना यही करना चाहिए, जिसको कहते हैं आप सलात इस्तिखारा। इस्तिखारा का माना होता है मशवरा लेना, खैर मालूम करना, इस काम के करने में खैर है या नहीं है, तो अगर खैर इसमें होगा अल्लाह ताला उसे भी आपके दिल को जमा देगा, तो समझ लीजिए अल्लाह की तरफ से हुई है। तो खुलासा ये कि हर हाल में नमाज, नमाज अल्लाह को याद करने का जरिया है, और नमाज नहीं तो दीन नहीं। सुभान अल्लाह, सहाबा इकराम नमाज को इतना वक्त देते थे कि नमाज में मसरूफ हो रहे हैं तो दुनिया और माफिया से एकदम गाफिल हो जाते हैं। बात लंबी हो जाएगी, सिर्फ हजरत अली का वाकया बताता हूँ। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु बड़े होने की बात, जब आप बड़े हो गए थे जब की बात है, एक बार थोड़ा हो गया तो ऑपरेशन करने की जरूरत पड़ी, डॉक्टर ने बताया ऑपरेशन करना पड़ेगा, तो ऑपरेशन कैसे करने देंगे, वो तो चिल्लाएंगे चीजेंगे तकलीफ होगी, काट के निकाल देना। तो हजरत अली ने फरमाया अगर तुम लोगों को ऑपरेशन करना है तो मैं जब नमाज में जब जाऊँ नमाज के लिए नियत बांध लो तो उस वक्त ऑपरेशन कर लेना। क्या बात है, ताज्जुब की बात है, गौर कीजिए, नमाज में जब लग जाऊंगा और आप लोग ऑपरेशन करेंगे तो मुझे कुछ पता नहीं चलेगा, बेहोश होए जैसा, तकलीफ नहीं होगी। अब तो ऑपरेशन करने के लिए इंजेक्शन कर देते हैं, बेहोश कर देते हैं ताकि तकलीफ का एहसास ना हो, वगैरह वगैरह। हजरत अली फरमाते हैं नमाज इस तरीके से लोग पढ़ते थे कि नमाज में गए तो इधर तक कुछ ध्यान ही नहीं। और एक सहाबी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफर में थे, सफर के दौरान पड़ाव डाले रात को शाम को, तो दो सहाबी को पहाड़ के ऊपर क्या कहते हैं पहरा देने के लिए मुकर्रर किए, दो सहाबी वहां गए पहरा देने, या उधर से अगर कोई दुश्मन आएगा तो हम नबी अलैहिस्सलाम को इत्तला दे देंगे, या कोई तीर फेंकेगा तो उसके जवाब में हम भी तीर फेंकेंगे, इस तरीके से दोनों यही काम अंजाम देंगे। तो दोनों वहां जाकर बैठे, दोनों बेदार रहेंगे सोएंगे नहीं, तो दोनों एक बोलने लगा कि तो दोनों जाके बैठे रहने की क्या जरूरत है, तुम बैठे रहो मैं नमाज में मसरूफ हो जाता हूँ। नमाज में मसरूफ हो गए और जो बैठे हुए थे उसको नींद आ गई, जो बैठे हुए थे नींद आ गई वो सो गया, और ये नमाज वाले नमाज में मसरूफ हो गए, उधर से दुश्मन की तरफ से तीर आ गया और नमाजी के पांव में लगा, दो तीर लगा के खून बह रहा है, मगर उनको नमाज कुछ पता नहीं, मालूम हुआ कि तीर लगा है लेकिन मजा आ रहा है कुरान पढ़ने में, मजा आ रहा है सजदा करने में, मजा आ रहा है रुकू करने में, मजा आ रहा है रब के सामने कयाम करने में। अल्लाह के प्यारे नबी फरमाते हैं अंत अब्दुल्लाह करना का तरह हो फैल अंत तुम तरह हो फैल न हो, ये रब की इबादत करो तो गया तुम रब को देख रहे हो, अगर नहीं तो कम से कम इतना ध्यान करो कि रब तुम्हें देख रहा है। तो यही चीज उस सहाबी उन सहाबा इकराम के अंदर थी, नमाज में मसरूफ हो गए तीर आ गया और नमाज को तोड़े नहीं, नमाज पूरी करके सूरह खत्म करके नमाज पूरी किए बस सोने वाले साथी को जगाया, तो देखो तो पांव में तीर लग गया, अरे तुम हमको जगाए क्यों नहीं, कहा कि मुझे बहुत लुत्फ आ रहा था वो सूरह पढ़ने में, कुरान की तिलावत करने में बड़ा मजा आ रहा था इसलिए मैंने तुझे जगाया नहीं। पहले हाँ उसी से ये फतवा मसला निकलता है कि वुजू करने के बाद जब कोई जगह
बिला इरादा या बिल इरादा कट गया, खून बह गया तो वजू नहीं टूटेगा। हनफी मजहब में टूट जाता है, लेकिन हदीस के मजहब में वजू नहीं टूटता। और उसकी यही रवायत दलील है। साहब है वो सहाबी नबी को नबी की खिदमत में पूरी तफसील बताए कि नमाज में तीर लगा, खून बहा, मगर नबी ने ये नहीं फरमाया कि तेरा वजू टूट गया था, तुम्हारी नमाज नहीं, नहीं फरमाया, नमाज हो जाएगा। ये अलग चीज है कि खून नापाक है, होता है, नापाक होता है, लेकिन खून के निकलने से वजू नहीं टूटता। दलील यही हदीस है। तो एक बज के 37 हो गया, बात हिसाब से वक्त पूरा हो गया है। अब मैं आपसे आखिरी जुमला हमारे नौजवान साथियों से यही कहूंगा कि मेरे दोस्तों, वक्त को जो है कीमती समझो और नमाजी बन जाओ। नमाज के लिए पक्का इरादा कर लो, पक्का तहिया कर लो, रब से अपना रब से वादा कर लो, ऐ अल्लाह आज से नमाज नहीं छोड़ूंगा। क्योंकि अल अहादीसु सहीहा अल्लामा नासिरुद्दीन अलबानी ने नमाज के छोड़ने वालों के ताल्लुक से दो ही सूरत बताया, एक भूल कर छोड़ने वाला और एक गफलत की नींद में सोने वाला, यानी कोई जगाने वाला नहीं। तो ऐसे दो सूरत में बताया कि उनके लिए कज़ा है, जब ही वो उसको याद आए, जब ही वो जागे फौरन नमाज पढ़ ले। लेकिन जो जानबूझकर छोड़ रहा है, उसको होश आवाज है, सोया हुआ भी नहीं है, नमाज को बोल के भूला भी नहीं है, चुपके बात करने में साथियों से और दुकानदारी करने में नमाज को टाल दिया, जोहर का वक्त खत्म हो गया, असर का वक्त खत्म हो गया, और वो कह रहा कि बातें पढ़ लेंगे, कहते उसकी नमाज नहीं होगी, सिर्फ उन दो की होगी जो पहले बताया। ये जो जानबूझ के नमाज छोड़ रहा है उसकी कज़ा नहीं। कहीं भी हदीस में कुरान में ये जिक्र नहीं आया कि जानबूझ के नमाज छोड़ दिए हैं तो बाद में पढ़ लेगा। बहुत से मौलवी, अल्लाह हिदायत करे, बहुत से मौलवी यही जहन लेके बैठे हैं, नमाज नहीं पढ़ रहे हैं, बातें पढ़ लेंगे, बातें पढ़ लेंगे। बहुत से नौजवान साथी 12 बजे 1 बजे रात को सोते हैं, 8 बजे रोज आना मामूल बना लिया 8 बजे पढ़ने का। सूरज तुलू होने से वक्त खत्म हो जाता है। अल्लाह ताला कुरान में फरमाया इन्ना सलाता कानत अलल मुमिनीन किताबन मौकूता, अल्लाह ताला ने तुम्हारे ऊपर नमाज फर्ज किया मुकर्रर टाइम के अंदर अंदर, उससे पहले नमाज फर्ज नहीं। तो जो जानबूझ कर टाइम आने के बाद छोड़ दिया, वक्त खत्म हो गया, अब उसका नमाज नहीं, खत्म, तो क्या करना होगा। उसी में लिखा है जिल्दसानी में, अल्लाह हादिस सहिया जिल्दसानी अगर आपके यहाँ होगा तो मुताला कर लीजिएगा, उसमें लिखा है तो उसको तौबा इस्तिग़फ़ार करना चाहिए, आइंदा के लिए नादिम होना चाहिए, आइंदा कभी नहीं छोड़ेंगे, जो हो गया हो गया, और कसरत से नमाज़ भी पढ़े, नकल नमाजें पढ़े, वो नमाज जो छूट गई फर्ज़।